वेलकम टू टेक बाबा हिंदी चैनल। तो आज हम जा रहे हैं एक सॉलिड स्टेट ड्राइव जो एसएसडी के बारे में बताने के लिए। तो इसके पहले आप एक थोड़ा सा छोटा सा डेमो देखिए। मेरा लैपटॉप 6 साल का पुराना है, बट एसएसडी लगाने के बाद इट्स स्टार्टेड बूट अप विद इन 10 सेकेंड। गाइस इट इज़ 10 सेकेंड। ये जो मैंने लास्ट में जो 5-7 सेकंड ज़्यादा लगा है उससे मेरा पासवर्ड देने के कारण। तो आप देख पा रहे, और एसएसडी लगाने का एक फ़ायदा है, आपका जैसे ऑन हो गया तुरंत आप काम कर सकते हैं। जैसे मैंने देखा है आपको वेबसाइट तुरंत ऑन हो गया। बट ऐसे नॉर्मल लैपटॉप आपका घूमते रहेगा। इट्स स्टार्टेड। सो मैंने आपको दिखाऊंगा आज हाउ टू इंस्टॉल एसएसडी इन योर लैपटॉप। तो इसके लिए आपको एसएस तो हार्ड डिस्क का जो कंपार्टमेंट है उसको आपको खोलना पड़ेगा। बहुत सारे लैपटॉप में होता है, अंदर रहता है ये। तो आपको इसी केस में आपको पूरा बैक खोलना पड़ेगा, जैसे डेल वगैरह लैपटॉप में रहता है। तो जैसे आप हार्ड डिस्क को निकाल लोगे तो आपको आपका उसके अंदर जो हार्ड डिस्क का जो एक प्लेट लगा हुआ रहता है, जहाँ हार्ड डिस्क रहता है, तो वो प्लेट को भी आपको निकालना पड़ेगा। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ आपको। तो ये जो प्लेट निकल गया है, सारे मैंने स्क्रू उसमें, आसान है। तो अभी ये है एसएसडी है। तो दिस इज़ द 240 GB SSD सैंडिस्क का हार्ड डिस्क है। वो हार्ड डिस्क के वो जो साटा पोर्ट है, जो हार्ड डिस्क का इसका साटा पोर्ट कहते हैं, तो उसके अंदर जाएगी। आप अगर पहले आप लैपटॉप में देख लीजिए, आपको साटा पोर्ट सपोर्ट करता है और M2 SSD, M2 पोर्ट, M2 अगर सपोर्ट करता है तो आपको बहुत ज़्यादा स्पीड मिलेगा। इट्स फास्टर देन दी साटा SSD। ये ओल्ड जनरेशन के लैपटॉप में ये दिस टाइप ऑफ पोर्ट मिलता है। और अगर न्यू जनरेशन का लैपटॉप है तो शायद आपका M2 SSD लग जाएगा। आप एक बार कॉन्फ़िगरेशन आपका चेक करिए। आप अपना जो जिस भी ब्रांड की है, तो उसी ब्रांड की वेबसाइट में जाके आप एक बार डिटेल्स में चेक करिए जो उसका सच में इस M2 SSD सपोर्ट करता है कि नहीं। और बहुत सारे वेबसाइट भी है जो आपको बता देगा। आप अगर गूगल में जस्ट सर्च करेंगे जो मेरा आपका मॉडल नंबर दे के, जो मेरा लैपटॉप कौन सा पोर्ट है, कौन सा हार्ड डिस्क का पोर्ट सपोर्ट करेगा, M2 और सट्टा, तो आपको बता देगा। तो जैसे आपने के उसमें प्लेट में फिक्स कर दिया, उसके बाद 4 स्क्रू है, जस्ट डालना है आपको। उसके बाद तो दिस इज़ योर हार्ड डिस्क रेडी टू वर्क। तो इसके बाद आपको जस्ट उसमें हार्ड डिस्क केस में आपको फिट करना है और वापस आपको हार्ड डिस्क को लगा देना है, जैसे आपका पहले पहले जैसा हो गया। बट एसएसडी लगाने के बाद एसएसडी आपका थोड़ा कॉस्टली होता है, आप ज़्यादा कैपेसिटी का नहीं ले पाएंगे, ज़रूरत भी नहीं है। बट आपका स्टोरेज कम हो जाएगा। इसके लिए सॉल्यूशन क्या है? इसके लिए आपको जो अपना ऑप्टिकल ड्राइव है, जो आपका सीडी ड्राइव है, डीवीडी ड्राइव, तो मैंने 6 ईयर में मैंने कभी नहीं यूज़ किया इसको। मैं गारंटी के बाद, इसका बहुत कम यूज़ करते हैं आज के दिन में पेन ड्राइव का और ऑनलाइन की। तो ये ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से। तो मैंने क्या किया, एक उसके लिए एक केस मंगाया, एक कैडी बोलते हैं, HDD कैडी, हार्ड डिस्क का कैडी बोलते हैं उसको। तो अगर कैडी आप ले लेंगे तो तो कैडी का एक खास बात होता है, इसमें आपका जो पुराना जो हार्ड डिस्क है, पुराना जो हार्ड डिस्क जो आपने निकाला अभी, वो उसमें फीड हो जाएगा। तो आपका क्या होगा, आपका स्टोरेज भी रहेगा। पहले जितना स्टोरेज था, पहले आपका 500 GB था, 1 TB था, वो स्टोरेज भी मिल रहा है आपको। प्लस SSD का अपना बूटिंग फास्ट और सॉफ्टवेयर फास्ट स्पीड भी मिल रहा है आपको। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ये जो मैंने पहले निकाल के रखा था, मैंने पहले एक बार टेस्ट कर लिया था ऑलरेडी, उसके बाद मैं वीडियो बना रहा था। तो आपको ये जो देख रहे हैं ना, जो स्क्रू पॉइंट, उसको निकालना पड़ेगा। आसान है, इतना डिफ़िकल्ट नहीं है। आप किसी वीडियो का भी हेल्प ले सकते हैं। तो ये जो ओल्ड हार्ड डिस्क मेरा था, ये इसके अंदर जाएगा। तो इसके अंदर लगाने के बाद तो आप जस्ट इसमें लगा दीजिए। तो ये सेकेंड ड्राइव की तरह आपका यूज़ होगा। आपका जो है, जो आपने SSD लगाया वो C ड्राइव होगा और ये आपका सेकेंड ड्राइव हो जाएगा। D ड्राइव
दे सकते हैं, आप एप दे सकते हैं, कोई भी ड्राइव दे सकते हैं। तो यहाँ चार स्क्रू है, आसानी से फिट हो जाता है। अब इसको लगा दीजिए। उसके बाद आपका दिस इज़ फॉर टाइटिंग कहीं, तो ये काफ़ी आसान है लगाना है इसको। अच्छा, और एक कैडी जब आप खरीदने जाएंगे तो इस कैडी का 2 टाइप का कैडी होता है, एक 9.5 मिमी कैडी एंड 12.7। तो आप देख लीजिए आपका जो डीवीडी ड्राइव है वो किस साइज़ में फिट हो रहा है। 12.7 एक बार खोल के आप उसमें मेज़र कर लीजिए, उसका उसका उसके विड्थ एक बार कैलकुलेट कर लीजिए, विड्थ कितना है। विड्थ 9.5 है तो 9.5 मंगाए, और 12.7 है तो 12.7 मंगाए। तो आपका पूरा कंप्लीट हो गया, आपका एसएसडी भी लग गया, और आपने अपना जो पुराना जो आपका स्टोरेज था वो भी मिल गया। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा स्पीड कितना है, एसएसडी का स्पीड आप एक बार थोड़ा देख लीजिए। तो मैंने ये जो फास्ट पिक्चर देख रहे हैं आप, ये मेरा पहले ओल्ड हार्ड डिस्क का स्पीड है, ये न्यू एसएसडी का स्पीड, आप डिफरेंस देखिए। तो अगेन आपको अगर जानना है कैसे आप विंडोज़ को ट्रांसफर करिए विदाउट री इंस्टॉलिंग इट, तो आप देखते रहिए हमारा नेक्स्ट वीडियो, आपका लिंक मिल जाएगा नीचे। मेरे पार्टीशन टूल से आप कैसे आपका ओएस माइग्रेट कर सकते हैं विदाउट री इंस्टॉलिंग, मतलब कुछ नहीं करना पड़ेगा, जस्ट आपको पूरा आपकी सिस्टम जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वही मिलेगा, जस्ट आपको ओएस को ट्रांसफर करना है आपका न्यू एसएसडी में। तो वो करने के लिए आप हमारा देखते रहिए नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करिए, एंड दोस्तों के साथ शेयर करिए। और कमेंट में क्वेश्चन, अगर कुछ भी क्वेश्चन है तो पूछिए, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा आपको। थैंक यू।